जीवन में खूब परेशानियां हो, लग रहा है अब सब खत्म। ऐसे समय में जब कोई रास्ता सूझ ना रहा हो, ऐसे समय में जब सब दरवाजे बंद हो गए हो, तब भैया एक द्वार है, वहां चले जाना, सब समस्याओं का समाधान मिल जाएगा। और वो द्वार है किसी सद्गुरु का द्वार, किसी गुरु के द्वार पे पहुंच जाना, हाथ जोड़ के कहना, हे सद्गुरुदेव, चारों ओर अंधियारा छाया, विफलता ही विफलता छाई, अब उजाला कहाँ से आएगा? उजाला आप दिखाओ, प्रकाश आप दो, मेरे अज्ञान रूपी अंधकार का नाश आप करो, आपकी कृपा से ही ये अंधेरा हटेगा, ये